पर इस लड़की की माँ का बहुत ही तबीयत खराब होता है और उसका जो है कैंसर होता है और वो मरने के कगार पर आई होती है और डॉक्टर इलाज के लिए 1 करोड़ डिमांड किया होता है, लेकिन लड़की के पास नहीं होता है। तभी उसको एक ग्राहक मिल जाता है और एक जो है तार से कहता है कि तुम एक अच्छा पेड़ बना दोगी तो मैं तुम्हें 1 करोड़ रुपया दूंगा। और गाइस जो है लड़की अपने घर पर आती है और पेड़ बनाने लगती है। गाइस देख सकते हैं कि जो है पेड़ को कितने शिद्दत से और अच्छी तरह से बना रही है। गाइस उसका टहनी बना देती है और उस पर अब पत्ती लगाएगी। गाइस आप भी अपनी माँ से प्यार करते हैं तो हमें लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो गाइस देख सकते हैं कि लड़की जो है अच्छी तरह से उसका टहनी और उसमें फूल लगा देती है और उसका पेड़ बनकर रेडी हो गया है और उसको 1 करोड़ मिल जाता है। और माँ